आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का डे 40 है, 40वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं ब्लेंडिंग साउंड्स, फोनिक साउंड्स एसएल एंड एफएल के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखेंगे साउंड एस एल के बारे में। एस एल बना है दो लेटर को मिलाकर, लाइक एस प्लस एल, ये हुआ स्ल। क्या कहेंगे? स्ल। हिंदी में कहेंगे स्ल। और एस एल और यहाँ पर एफ एल, ये है फ्ल। एफ एल फ्ल। एफ फ एल ल मिलाकर होगा फ्ल। तो देखते हैं फ्रेंड्स एग्जाम्पल। फर्स्ट एग्जाम्पल जो है एस एल स्ल, ऐप, स्लैप। एपी साउंड हमने सीखा था पहले भी। एपी का साउंड होगा फनी साउंड ऐप। तो स्लो ऐप स्लैप, स्लो ऐप स्लैप। अगला है स्लो एम, स्लो एस एल स्लो ए एम एम, स्लो एम स्लैम। अगला है स्लो स्लो एट, स्लो एट स्लेट। यहाँ पर एंड में ई है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी समझाया था। इसके ऊपर हमने एक लेसन कंप्लीट किया है। अगर यहाँ पर ई होगा तो आपका ए साउंड क्या लेगा? ई लेगा। तो ये होगा स्ल एट स्लेट और ये ई साइलेंट, स्लेट। अगला है स्लेव, एस एल ए वी ई, स्ल एव स्लेव। यहाँ पर भी ई है, स्ल एव स्लेव। अगला है स्ल इम स्लिम, स्ल इम स्लिम। अगला है स्ल आइस स्लाइस, स्ल आइस स्लाइस। और हमारा नेक्स्ट है स्ल आइड स्लाइड, स्ल आई डी ई, आइड स्लाइड, स्ल आइड स्लाइड। और हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है स्ल ईप स्लीप। डबल ई है, लॉन्ग ई साउंड करेंगे, स्ल ईप स्लीप, स्ल ईप स्लीप। अगला है आखिरी एग्जाम्पल स्ल ऑट स्लॉट, स्ल ऑट स्लॉट। एक बार फिर देखते हैं फ्रेंड्स। स्लो ऐप स्लैप, स्लो एम स्लैम, स्ल एट स्लेट, स्ल एव स्लेव, स्ल इम स्लिम, स्ल आइस स्लाइस, स्ल आइड स्लाइड, स्ल इप स्लीप एंड स्ल ऑट स्लॉट। ओटी साउंड ऑट, स्ल ऑट स्लॉट। अगला हमारा जो फोनिक साउंड है एफ एल, ब्लेंड का एफ एल। एफ का साउंड होगा फ एंड एल का होगा ल, दोनों मिलाएंगे तो बनेगा फ्ल। एफ प्लस एल, एफ एल। हिंदी होगा फ्ल। क्या होगा? फ्ल। फर्स्ट एग्जाम्पल है फ्ल एग फ्लैग, फ्ल एग फ्लैग। फ्ल ऐप फ्लैप। अगला है फ्ल ऐप फ्लैप। नेक्स्ट फ्ल एट फ्लैट, फ्ल एट फ्लैट। अगला है एफ एल ए एम ई, फ्ल एम फ्लेम। नेक्स्ट फ्ल वाई, यह साउंड होगा फ्लाई, वाई का साउंड यह फ्लाई। नेक्स्ट है फ्ल ऑप, फ्लॉप, फ्लॉप ऑप, फ्ल ऑप फ्लॉप। नेक्स्ट है फ्लो, एफ एल ओ डब्ल्यू, फ्लो, फ्ल ये ओ, फ्लो साउंड। अगला है फ्लोर, फ्ल ओर, फ्लोर। और अगला साउंड है नेक्स्ट फ्लैश। क्या है? फ्लैश, फ्लैश, फ्ल एश फ्लैश, ई एस एच, ई एस एच, फ्ल एश फ्लैश। आखिरी हमारा साउंड है
फ्लूट, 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 ये भी हमने सीखा है पिछले लेसन्स में। तो एक बार फिर देखते हैं। फ्लैग, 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 फ्लैप, फ्लैट, फ्लैट, फ्लेम, फ्लेम, वाई का साउंड यह होगा फ्लाई, एंड फ्लॉप, फ्लॉप, फ्लो, फ्लो, फ्लोर, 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 फ्लैश, फ्लैश, यूटी का साउंड यूट होगा फ्लूट, क्या होगा फ्लूट। एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है फ्लैट एंड स्लैट, फ्लैट, स्लैट, अ फ्लैट, स्लैट, अ फ्लैट, स्लैट। सेकेंड एग्जाम्पल है फ्लैग, स्लॉट, फ्लैग, slot, a flag has slot, a flag has slot। थर्ड एग्जाम्पल है स्लाइस, फ्लैश, स्लाइस एंड फ्लैश, a slice of flesh। फोर्थ एग्जाम्पल है फ्लूट एंड स्लाइड, फ्लूट एंड स्लाइड, a flute is on slide, a flute is on slide। फिफ्थ एग्जाम्पल देख लेते हैं। फिफ्थ एग्जाम्पल स्लेव, स्लिप एंड स्लाइड, स्लेव, स्लिप एंड स्लाइड, स्लेव, स्लिप ऑन स्लाइड, स्लेव, स्लिप ऑन स्लाइड। आखिरी एग्जाम्पल है सिक्स एग्जाम्पल फ्लाई, फ्लो, फ्लिप एंड फ्लैप, a fly, flow in, flip, flap। तो फ्रेंड्स हमने एग्जाम्पल भी कंप्लीट कर लिया है। एक बार फिर से देख लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। एस एल साउंड था हमारा, ब्लेंड साउंड था फर्स्ट एस एल, दूसरा साउंड था एफ एल। एस एल में एस एंड एल को हम जब मिलाएंगे तो ब्लेंड होगा एस एल, मिक्स होकर एक साउंड क्रिएट होगा, वो होगा स्ल, स्ल। तो एग्जाम्पल देखा हमने, स्ल ऐप स्लैप, स्ल एम स्लैम, स्ल एट स्लेट, स्ल एव स्लेव, स्ल इम स्लिम, स्ल आई स्लाइस, स्ल आइड स्लाइड, स्ल इप स्लीप एंड स्ल ऑट स्लॉट। एंड दूसरा हमारा था एफ एल। एफ एल में दोनों को हमने मिलाया, ब्लेंड हुआ और बना साउंड आपका एफ एल फ्ल, एफ एल फ्ल। फर्स्ट साउंड होगा फ्लैग, फ्ल एग फ्लैग, फ्ल ऐप फ्लैप, फ्ल एट फ्लैट, फ्ल एम फ्लेम, फ्ल वाई साउंड ये फ्लाई एंड फ्लॉप, फ्ल और फ्लोर एंड फ्लैश, फ्लूट। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया। एग्जाम्पल मैंने अभी एक्सप्लेन किया आपको। फ्रेंड्स आप रिवीजन करिए, प्रैक्टिस करिए और इसे सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले लेसन में कुछ इसी तरह के नए ब्लेंड्स के साथ। फ्रेंड्स वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, जिन्हें इंग्लिश रीडिंग करने में प्रॉब्लम्स है उन्हें हेल्प मिल सके। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। चलिए फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच।